हाय दोस्तों, ये देखिए काला मिर्चाई का पौधा है। ये बरसात के दिन में ज़्यादा मिर्चाई फलता है। इसमें देखिए फूल आना स्टार्ट हो गया। ये सूरजमुखी जैसा फलता है ऊपर में का। इसका फल भी काला होगा, मिर्चाई जो फलेगा वो भी काला रहेगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और ये पौधा मेरे यहाँ 10 रुपये पीस मिलेगा, आके ले सकते हैं।